हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट सनी मिर्ज़ा पटियाला से। दोस्तों आज हमारे पास कबूतर आए सेल के लिए दिल्ली मौजपुर से। टोटल 100 कबूतर हैं सेल के लिए, ऑलमोस्ट 100 कबूतर हैं ये। हम आपको एक एक करके कबूतर दिखाते हैं। सारे के सारे कबूतर सेल के लिए अवेलेबल हैं। जो भाई इकट्ठा लेना चाहता है वो इकट्ठे ले सकता है, जो छाट के लेना चाहता है वो छाट के ले सकता है। हमने भाई का नंबर डिस्क्रिप्शन में डाल दिया। प्राइस से रिलेटेड बात आप भाई से ही कर सकते हैं। लोकेशन दिल्ली मौजपुर है। प्राइस रीज़नेबल ही होगा। चेक करें क्वालिटी।